Hi everyone, welcome to today's video. So on today's video, I'm going to help you analyze and understand what exact steps you need to take in order to build a 100 crore portfolio. A natural question will come, kya aap baith ke gyan de rahe ho kya aapka 100 crore ka portfolio hai? See, I'm not going to reveal the numbers, but I have been able to build a fairly big portfolio. For example, take a look at this. This is my mutual fund portfolio, which has been doing fairly well. It's decent size. On top of this, yaar, mera equity portfolio iska double triple tha, aram se maan hi lo hoga, right? It is because I am mostly invested in equities for years. On top of this, I have a real estate portfolio. So real estate, मैंने multiple real estates खरीदी हुई हैं. These are some of my real estate. So if you analyze and add up all this together, I would not reveal the numbers, but I would have done fairly okay. So that's what I would leave at. This is not a boasting video. There are key lessons that I want to share. One of the key lessons is that you need to invest across asset class in order to take advantages of good deal. कई बार हम सोचते हैं कि you know what, हमें सिर्फ equity investor बनना चाहिए या real estate investor बनना चाहिए या फिर gold ही खरीदते रहना चाहिए या सिर्फ bitcoin ही खरीदते रहना चाहिए. No. Each of these asset class serve a purpose. I'm going to honestly, systematically help you understand extremely, extremely important video on wealth building. These are all practical. Practical insights. ये किताबी बातें नहीं है. I have put in crores and crores of my money into equities, into mutual funds, into bunch of different asset classes like real estate, cryptos, etc. So उससे whatever learnings I have been able to glean, I am going to share it in one single video. I hope that you like this video. Please press the like button so that these type of fundamentally research videos reach out to more people. ये सिर्फ research नहीं है, these are practical experiences. So let's begin without wasting further time, and there are 9 or 10 steps that I will take you through. So step 1 of building a 100 crore portfolio is that you need to understand investing across different asset classes. अब different asset classes कौन कौन सी होती हैं? For example, there is real estate, which is an asset class, equity or stocks is an asset class. Similarly, you have gold, bitcoin, other cryptocurrencies as an asset class. Maybe some of it you will like, some of it you might not like, vagera vagera. But a key point that you need to understand is that there is a cycle associated with each of these asset classes. For example, aap mein se kaiyon ne suna hoga ki yaar, you know what, real estate mein jab invest karte hain, it is fairly a long term investing. Why? Because real estate goes through a boom and burst cycle. जब ग्रोथ हो रही होती है तो ग्रोथ हैपेंस फॉर 5-5, 10-10 ईयर्स. जब बस्ट साइकिल चल रही होती है तो इट हैपेंस फॉर 5-5, 10-10 ईयर्स. सो उसमें साइकिल आती है, दैट्स वन. सिमिलरली देर आर बिजनेस साइकिल्स, इकोनॉमी साइकिल्स. सिमिलरली एक्विटी में भी देर इज साइकिल्स, देर इज सेक्टर रोटेशन. सो वॉट आई एम सिंपली ट्राइंग टू डू इज दैट, फॉर एग्जाम्पल मान के चलो कि एक्विटी में देर इज एन अप साइकिल गोइंग, अप साइकिल गोइंग. सो अप साइकिल का मतलब ये, राइट, कि अभी हम यहाँ पे हैं. फॉर एग्जाम्पल मार्केट राइट नाउ, टेक अ लुक एट दिस ग्राफ, यू विल सी दैट द मार्केट इज ऑलमोस्ट एट इट्स ऑल टाइम हाई. सो इज दिस buyers market or a sellers market when it comes to equities? So I would say कि यार buyers market तो definitely नहीं है. ऐसा market नहीं है कि जहाँ पे आप लाखों करोड़ रुपए बिना बिल्कुल आंख बंद करके लगाते चले जाओ. नो, आइडियली यू शुड बाय इन अ डाउन साइकिल, राइट, ऑन दिस एसेट क्लास. सिमिलरली आप ये मान के चलो कि इफ यू अंडरस्टैंड अबाउट इक्विटी मार्केट एंड रियल एस्टेट मार्केट, अगर मान के चलो कि इक्विटी मार्केट में अप साइकिल चल रही है बट इन रियल एस्टेट इट इज डाउन साइकिल विच इज देयर, सो यहां पे रियल एस्टेट है. सो वॉट यू शुड डू, यू शुड रोटेट योर कैपिटल फ्रॉम हियर टू हियर, राइट. दिस इज फेयरली बेसिक कॉमन सेंस. बट विल यू बी एबल टू डू इफ यू डोंट अंडरस्टैंड रियल एस्टेट और इक्विटी मार्केट और बॉन्ड मार्केट और क्रिप्टो मार्केट वगैरह वगैरह? पीपल कीप ऑन डिबेटिंग. लोगों का काम है बस बकवास करना फालतू की, राइट. प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस कुछ होगा नहीं, बट बेकार की बात है कि यार यू नो व्हाट, रियल एस्टेट में रिटर्न नहीं बनता या इक्विटी में रिटर्न नहीं बनता या गोल्ड में रिटर्न नहीं बनता. भाई साहब, सब चीजों में बनता है इफ यू नो हाउ टू मेक रिटर्न्स. अगेन लेट मी गो टू दिस चार्ट दैट इफ यू आर डूइंग इक्विटी इन्वेस्टिंग, आप भर भर के इक्विटी बल्क इन्वेस्टिंग यहाँ पे कर रहे हो, द चांसेस आर दैट यू आर नॉट गोइंग टू मेक मोर देन 12% रिटर्न on equity even on a long term basis. Why? Because the last 20 year CAGR, compounded annual growth rate of the equity segment is roughly 12% on Nifty, 12-12.5% ke aas paas hota hai. To ya to aap bahut hi virle insaan ho ki aap na market is giving you 12 but you are somehow able to extract like 20% returns. So you have to go across asset classes, and you will only go across asset classes if you understand the basics of investing across real estate, across equities, across bonds, across cryptos. Agar aapko nahi aata, आप बैठ के सिर्फ बातें बनाते रहोगे ट्विटर पे, यू विल कीप ऑन फाइटिंग वॉर्स कि ट्रेडिंग बेस्ट होती है, एफएनओ बेस्ट होता है, इक्विटी इन्वेस्टिंग बेस्ट होती है, रियल एस्टेट बेस्ट होती है. भाई कुछ नहीं बेस्ट होता. बेस्ट इज व्हेन यू कैन बाय समथिंग लो एंड सेल समथिंग हाई. दैट इज व्हाट द एंटायर पॉइंट ऑफ इन्वेस्टिंग इज. सो द की टेक अवे फ्रॉम पॉइंट नंबर 1 इज दैट यू शुड लर्न ऑल डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ इन्वेस्टिंग. देयर आर बेसिकली 3 डिफरेंट टाइप्स ऑफ इन्वेस्टिंग. ये भी मैं थोड़ा सा आपको क्लैरिफाई कर देता हूं क्योंकि आजकल तो यू नो एवरीवन हैज बिकम लाइक अ फाइनेंशियल इन्फ्लुएंसर. द फर्स्ट टाइप ऑफ इन्वेस्टिंग इज कॉल्ड एज पर्सनल फाइनेंस / मनी
मैनेजमेंट। इसका मतलब ये होता है कि यार बेसिकली आपको इंश्योरेंस खरीदना चाहिए, एफडी में कितना पैसा डालना चाहिए, इक्विटी डेट में क्या स्प्लिट होना, या बच्चों वाली चीज़ें होती हैं। इट्स नॉट एज इफ दैट इफ यू स्टडी दिस बेसिक थिंग्स कि हाँ आपके पास इंश्योरेंस होना चाहिए, भाई होना चाहिए, इसमें कौन सी बड़ी बात है, जस्ट बिकॉज यू नो इट यू विल नॉट बिकम रिच, राइट? सो दिस इज कॉल्ड एज बेसिक मनी मैनेजमेंट, इट इज कॉमन सेंस। ये तो क्लास 5-6 के बच्चों को भी चीज़ पता होनी चाहिए। इट्स नॉट एज इफ दैट यू विल बिकम रिच बाई लर्निंग अबाउट मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट और जॉइनिंग लाइक पर्सनल फाइनेंस कोर्स एंड ऑल दैट स्टफ। डू आई सेल पर्सनल फाइनेंस कोर्स? द शॉर्ट आंसर इज नो, आई डू नॉट, बिकॉज ये फालतू के कोर्स मैं नहीं बेचता। आई सेल लाइक गुड कोर्सेस विच आर एक्चुअली ROI ओरिएंटेड। ओके, सो दिस इज द फर्स्ट टाइप ऑफ इन्वेस्टिंग विच इज कॉल्ड एज मनी मैनेजमेंट। द सेकंड टाइप ऑफ इन्वेस्टिंग इज कॉल्ड एज एसेट क्लास इन्वेस्टिंग। फॉर एग्जाम्पल, इफ यू आर एन इक्विटी पर्सन एंड यू मोस्टली इन्वेस्ट योर मनी इन इक्विटीज, देन विच एसेट क्लास आर यू इन्वेस्टिंग? यू आर इन्वेस्टिंग इन इक्विटीज। सो दिस इज कॉल्ड एज एसेट क्लास बेस्ड इन्वेस्टिंग। फॉर एग्जाम्पल, राकेश झुनझुनवाला जी हो गए, आपके राधा कृष्ण धमानी जी हो गए, दे ऑल बिकेम रिच बाय डूइंग इक्विटी इन्वेस्टिंग। सिमिलरली यू हैव रियल एस्टेट इन्वेस्टिंग, पीपल हु ओनली डू रियल एस्टेट इन्वेस्टिंग, वन कुड आर्ग्यू दैट मे बी हीरा नंदानीज विल फॉल इन टू दिस डोमेन, डोनाल्ड ट्रंप माइट फॉल इन टू दिस डोमेन, सो दे आर डूइंग एसेट क्लास इन्वेस्टिंग। द थर्ड टाइप ऑफ इन्वेस्टिंग इज कॉल्ड एज डाइवर्सिफाइड इन्वेस्टिंग। डाइवर्सिफाइड इन्वेस्टिंग मीन्स कि आप अक्रॉस एसेट क्लासेस कर रहे हो, यू आर इन्वेस्टिंग अक्रॉस इंटरनेशनल बॉर्डर्स, आप इंडिया में भी करते हो, दुबई में भी करते हो, वगैरह वगैरह। नाउ व्हेन टू गो देयर, आई विल कवर दैट ऑन द वीडियो। कि यार अभी तो मेरी तनख्वाह कम है, आई ओनली मेक लाइक 20-25,000, एंड अक्षत सेइंग कि इन्वेस्ट अक्रॉस बॉर्डर, नो दैट्स नॉट व्हाट आई एम पुशिंग। व्हाट आई एम सिंपली सेइंग इज कि देखो यार, यू विल लर्न थिंग्स विथ एक्सपीरियंस। इट्स नॉट एज इफ कि जब आपके पास 50 करोड़ आ जाएंगे देन आई विल स्टार्ट लर्निंग अबाउट डिफरेंट एसेट क्लासेस वगैरह वगैरह, नो दैट्स नॉट समथिंग दैट यू कैन डू। यू विल लर्न थिंग्स विद एक्सपीरियंस, स्टेप बाय स्टेप फॉर्मेट में ही होती हैं चीज़ें। अब ऐसा थोड़ी था कि यू आर 25-26 नाउ, यू हैव टू राइट एन ईमेल टू योर बॉस, सो आपने इंग्लिश लैंग्वेज आज सीखनी शुरू करी? द आंसर इज नो, यू स्टार्टेड लर्निंग इंग्लिश लैंग्वेज व्हेन यू वर प्रोबेबली इन लाइक नर्सरी और समथिंग, राइट? सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू इज दैट सेम गोज फॉर इन्वेस्टिंग, दैट इफ यू वॉन्ट टू बिकम अ गुड इन्वेस्टर अक्रॉस एसेट क्लासेस, यू हैव टू स्पेंड years or probably decades learning about it. So this is point one, and the reason why this will help you get to that 100 crore is that it would allow you to explore good buying opportunities across asset classes. So then comes step number two, that first you should start learning about equity investing. Now what is the meaning of equity investing? Equity investing ka matlab hota hai ki aap stocks khareed lete ho, Zerodha aap stocks wagera pe jaake. Now why am I saying that equity investing is something that you should prioritize at the early part of your career? It's very simple. The first key reason is that it's fairly easier to make 12% returns in equity. अब कई लोग शुरू हो जाएंगे कि कैसे 12% कैसे बना लोगे, ये वो, भाई बहुत सिंपल है, राइट? ऑल यू डू इज यू डू इंडेक्स इन्वेस्टिंग, खत्म, आपके बन जाएंगे 12%। इफ यू आर होल्डिंग द इंडेक्स फॉर अ पीरियड ऑफ 5 years और मोर, यू विल ऑलमोस्ट विद गारंटी मेक 12% प्लस CAGR, खत्म बात। ओके, नाउ इज 12% गुड बैड, ये सब बात की डिस्कशन है, बट आई होप दैट द पॉइंट अबाउट मेकिंग 12% इज क्लियर टू एवरी वन, इट्स वेरी इजी टू मेक। ओके, सेकेंड की पॉइंट अबाउट इक्विटी इन्वेस्टिंग इज दैट इट इज लिक्विड इन नेचर। लिक्विड का मतलब होता है कि आप मान के चलो कि आज आपके पास 10 लाख रुपीस के शेयर्स पड़े हुए हैं, नाउ हाउ सून कैन यू सेल इट? वेल, यू कैन लिटरली गो टुमारो, इफ द मार्केट इज ओपन यू कैन सेल इट एंड गेट द मनी देयर इज फेयरली क्विकली। दिस इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम रियल एस्टेट, दैट इन रियल एस्टेट कई बार लिक्विडिटी नहीं होती, इवन इफ योर प्राइस ऑफ द प्रॉपर्टी हैज अप्रिशिएटेड, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू एग्जिट इट मेनी अ टाइम्स, सो दैट कुड बी कंसिडर्ड एज एन इलिक्विड इन्वेस्टमेंट। तो अब नेचुरल सवाल आएगा कि भाई हम रियल एस्टेट के बारे में क्या सोचें? ओके, आपका उसका भी जवाब मिल जाएगा further in the video. Third is that stock investing is fairly simple. People have made it over complicated ki FNO bhi kar lenge, intraday bhi kar lenge, swing trade bhi kar lenge, duniya bhar ki 500 cheeze kar lenge. No, please don't get into that. Especially if you are at the start of your career, focus on first growing your active income and then focus on creating a simple investing style that you can execute very, very easily. अब द कहानी इज दैट यू शुड स्टार्ट वरिंग अबाउट ऑप्टिमाइजिंग योर रिटर्न्स वंस यू हैव हिट दैट 25 लाख ऑफ लिक्विड मनी। अब ये मेरा 25 लाख वाला जो पॉइंट है, ये मैं कहां से ले आया, राइट? 25 रैंडम नंबर तो नहीं है, नहीं। नाउ देयर इज अ मैथ बिहाइंड इट। फॉर एग्जांपल, अकॉर्डिंग टू मी, इफ यू स्टार्ट लर्निंग हाउ टू ग्रो योर मनी एट 15% CAGR इन द स्टॉक मार्केट, योर लाइफ विल चेंज। There is a huge difference between making money at 12% or growing your money at 12% versus 15%. मैं थोड़ी सी आपको मैथ बताता हूँ, आपको मजा आएगा। देखो, देर इज अ रूल ऑफ 72. सो 72 को आप x से डिवाइड करो, वॉट एवर इज योर टारगेट रिटर्न, दैट टेल्स यू हाउ मच टाइम डज इट टेक टू डबल योर मनी। सो इफ यू आर ग्रोइंग योर मनी एट 15% CAGR, योर पोर्टफोलियो डबल्स रफली एवरी 4.6 ईयर्स। ओके, सो ये मैथ निकल के आती है। ओके, इफ यू आर ग्रोइंग एट 12 CAGR, देन आपको कितना टाइम लग जाता है? आपको
6 ईयर्स लग जाते हैं अपना पैसा डबल करने में. येस इट लुक्स लाइक ओनली 3% डिफरेंस बट देर इज अ ह्यूज डिफरेंस बिटवीन द टू. लेट मी हाईलाइट द मैथ ऑल्सो देयर बाय टेकिंग यू टू एन SIP चार्ट. उससे आपको एटलीस्ट पावर पता चलेगी दैट वॉट इज द डिफरेंस बिटवीन ग्रोइंग योर मनी एट 12% एंड 15%. सो ये मान के चलो कि बाय द टाइम यू आर 30-35 यू हैव क्रिएटेड अ वेल्थ ऑफ 25 lakhs. अब उसके बाद तो आप या आराम से 25,000 की SIP तो कर ही सकते हो, 25,000 SIP. एंड इफ यू आर 30 देन यू विल एटलीस्ट इन्वेस्ट टिल लाइक 70 आई वुड से. सो इसको आप कर लो 40. ओके एंड 12% पे इफ यू कीप ऑन ग्रोइंग इंडेक्स इन्वेस्टिंग कर करके देन योर पोर्टफोलियो साइज बिकम्स हाउ मच, इट बिकम्स 29 crore. ओके अब मैं इसको 15 करता हूँ. ओके दैट्स दी ओनली थिंग दैट आई एम चेंजिंग एंड द नंबर मैजिकली चेंजेस टू 78 crores. सो आपका आधे से भी कम हो गया पोर्टफोलियो इफ विद द डिफरेंस ऑफ 12-15%. ओके सो 3% वो सुनने में 3% लगता है बट दैट्स अ डिफरेंस बिटवीन अल्ट्रा रिच एंड ओके रिच. सो देयरफॉर वंस यू हिट दैट 25 lakh rupee मार्क यू शुड एग्जीक्यूट स्टेप 3 दैट यू शुड स्टार्ट थिंकिंग फ्रॉम अ डेकेडल पॉइंट ऑफ व्यू. आप लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो. Start thinking about at least hitting 12% on your portfolio and taking it to 15-16%, even maybe 20%. 20% तक hit कराना is not that complicated. आप बोलोगे कि आपको आता है करना, बड़े portfolio पे करके दिखाया है. Yes. Here, take a look. Okay. So I have publicly created a portfolio of mutual fund जिसमें मेरे को कोई खास पैसा नहीं देना पड़ता. Most of it is index funds only. So मेरा कोई खास commission नहीं लगता. And I have been able to beat 99% of mutual fund managers in India using very simple buying and selling strategies. So okay, so just to conclude step 3, the sub point here is that you should be able to hit 25 lakh rupee of liquid saving because after 25 lakh of liquid saving, you can start taking little bit more risk with your investments. Why? Because आपको उस पैसे की हो सकता है इमीडिएटली नाउ, राइट, और एटलीस्ट अ पार्ट ऑफ इट. कि 25 लाख में से मान के चलो 10 लाख की आपको जरूरत नहीं है, 10 लाख यू डोंट रिक्वायर एटलीस्ट फॉर 3-4 years. सो विद दैट मनी यू कैन स्टार्ट taking little bit more risks. So this brings us to step 4, and step 4 means that you are adding alpha generating assets. Now what is the meaning of alpha? Alpha means that if the market is giving 12% returns and you are making 15% returns, then what's the alpha? The alpha is 3%. This is the difference between market returns and your returns. Now how do you make this additional 3% return? That's a very logical question to ask, क्योंकि मैंने तो आपको बड़े सुहावने सपने दिखा दिए कि आप आराम से बना लोगे this that. No, it depends on your risk taking appetite. Now let me illustrate that point by helping you understand some basic math. तो Nifty 50, which is the collection of top 50 companies in India, they on an average give 12-12.5% returns on a 20-year basis. अब आप मेरे को बताओ small and mid caps जो होते हैं, mid caps इसमें कितना return होता है? Well, they give you on an average 2x, almost 25-30% CAGR over the last 20 years. आप डेटा उठा के देख लेना. ओके सो यहाँ पे क्या हो गया, अब आप एक इमेजिनरी केस मान के चलो दैट यू हैव टू ग्रो योर पोर्टफोलियो एट 25% CAGR. What can you do? Well, only invest in small and mid caps. Now, this is not a recommendation that you should be doing it. I'm just telling you that if your goal is to generate massive alpha, then by taking higher risk by going to small and mid caps, you can generate that massive alpha. आप बोलोगे मजा नहीं आया 24% return. Nah, I need more. Okay, so then you start adding more units of risk. For example, मैं आपको बिटकॉइन की स्टोरी बताता हूँ. इतनी यार मेरे को बैशिंग मिली बिकॉज ऑफ बिटकॉइन एंड वॉट नॉट. मैं शांति से अपना खरीदता रहा. आई एनकरेज माई कम्युनिटी ऑल्सो टू डू द सेम. राइट नाउ आई हैव 2 bitcoin एंड इट हैज बीन माई हाइस्ट रिटर्न गिविंग एसेट in the last decade of my investing. Why? I purchased Bitcoin at roughly 10-12 lakh rupees. Now it is almost 5 or 6 times in a matter of roughly 6-7 years, right? So this has been massive return generating asset for me. I have 2 full Bitcoins. Right now it has hit its all-time high. Ab yaar, ab mereko aap natural si baat batao, itni हुड़दंग मचा, राइट, इन लेकिन क्रिप्टो में ये है, टेररिज्म होता है, ये होता है, वो होता है. भाई इलेक्टोरल बॉन्ड्स देख लो, इलेक्टोरल बॉन्ड्स में ब्लैक मनी प्रॉब्लम नहीं है, दुनिया भर की प्रॉब्लम में नहीं है, बट सम हाउ द इमेज इज पेंटेड. सो एनीवेज वी विल नॉट गेट इनटू रैंट. ऑल आई एम सिंपली ट्राइंग टू टेल यू इज दैट इफ यू लुक एट बिटकॉइन रिटर्न्स लास्ट 5 ईयर 1600%, लास्ट 1 ईयर 156%, 6 मंथ 170%, 1 मंथ 30%, 5 डेज 1 डेज, राइट. आई मीन देर इज नो अदर बेटर एसेट सो टू से फ्रॉम दैट. फ्रॉम अ रिटर्न जनरेटिंग पॉइंट ऑफ व्यू बहुत कम होंगे. नाउ द थिंग इज दैट वी नीड टू आस्क आवरसेल्फ्स व्हाई इज इट दैट हमें जब चीज़ें सामने दिख रही होती है, राइट, कि अच्छा ये चीज़ ठीक है, वी प्रॉब्ली कैन टेक अ बेट, वी दिस इज एन एसिमेट्रिक बेट. एसिमेट्रिक बेट का मतलब होता है कि अगर आपने 100 रुपये लगाए, मे बी यू लूज दैट 100 रुपीज, बट यू माइट विन 1000 रुपीज. नाउ इज दैट अ एसिमेट्रिक बेट? द शॉर्ट आंसर इज येस. वाई? बिकॉज इट हैज ऑलमोस्ट 10x winning upside by losing, let's say, X
ऑफ डाउनसाइड, राइट? सो ये सेंसिबल बेट है, राइट? एंड दिस इज व्हाट जेफ बेजोस आल्सो सेड इन अ वे. मैं उनका कोट यहाँ पे डाल देता हूँ. ही सेड समथिंग अलोंग दीज लाइंस कि एसिमेट्रिक बेट्स आपको लेनी चाहिए लाइफ में. विदाउट एसिमेट्रिक बेट्स यू विल नेवर बी एबल टू जनरेट लाइक मैसिव अमाउंट ऑफ वेल्थ. फिर हम सोचते रह जाएंगे कि यार 100 करोड़ कैसे बनना है. भाई 100 करोड़ तभी बनेगा वैन यू आर टेकिंग सेंसिबल बेट्स. नो आई एम नॉट एनकरेजिंग यू टू गेट इन टू बिटकॉइन. भाई आपको दिक्कत है मत करो. फिगर आउट सम अदर एसिमेट्रिक बेट्स वॉट एवर यू कैन फाइंड. आई एम जस्ट हेल्पिंग यू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ एसिमेट्रिक बेट्स. So anyways, to cut the long story short, if you want to grow your portfolio at 20% CAGR plus, then you have to go to slightly higher risk instruments like small midcaps, some asymmetric bets like Bitcoin, and if it works for you, it will generate massive returns for you. ये हर big investor करता है, be it Mr. Rakesh Jhunjhunwala, जिन्हें Titan पे बहुत एक small cap company पे bet ली, micro cap ही थी उस समाने में तो, he took that bet, he was able to succeed on it. Mr. Vijay Kedia does the same. जितने भी investor हैं, they all do that, right? तभी एक लेवल होता है, राइट, दैट यू स्टार्ट फ्रॉम बेसिक लेवल. यू स्टार्ट हिटिंग दैट 12-13% CAGR कंसिस्टेंटली, देन यू स्टार्ट ग्रेजुएटिंग टू 15%. तो आपको रिस्क का कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है. आपको ऐसे डर नहीं लगने लग जाता है कि यार बिटकॉइन गिर गया, हाय तबाह हो गए, बर्बाद हो गए, ये सब लाइक ऑल दैट स्टफ विल नॉट हैपन. यू विल बी ओके बिकॉज यू आर एक्सपीरियंस्ड बाय दैट टाइम. फॉर एग्जाम्पल, इन 2022 बिटकॉइन की बहुत जम के बिटाई हुई थी. हाउ मच बिटकॉइन डिड आई सेल? द आंसर इज जीरो. हाउ मच बिटकॉइन डिड माई कम्युनिटी सेल? पीपल हु फॉलो मी रेगुलरली डिलिजेंटली, द आंसर इज जीरो. आई वॉज हैंड होल्डिंग देम थ्रू दैट एंटायर क्राइसिस कि भाई नहीं होगा. यू गाइज कैन स्टे इन्वेस्टेड. इट्स अ $0 और अ $1 million बेट. आई एम नॉट सेइंग कि आगे चल के भी वो रिटर्न देता रहेगा, बट माई पर्सनल इन्वेस्टमेंट थीसिस इन दैट इज वेरी सिंपल कि बिटकॉइन, उसकी एक एग्जिस्टिंग कम्युनिटी है दैट हैज नॉट गिवन अप ऑन बिटकॉइन. कॉइन डिस्पाइट ऑल द रेगुलेशन, इतना हुपला हो गया, दुनिया भर की नॉइज हो गई, GST लग गया और यू नो TDS, TCS सब कुछ लगा दिया उन्होंने, गिर गया उस टाइम पे, वापस आ गया. नाउ इट हैज हिट एन ऑल टाइम हाई. सो डिड द कम्युनिटी दैट बिलीव इन बिटकॉइन हैज इट लेफ्ट इट? द शॉर्ट आंसर इज नो. इन फैक्ट दैट कम्युनिटी इज ओनली गेटिंग स्ट्रॉन्गर विथ टाइम, राइट? नाउ इट्स योर कॉल वेदर यू वॉन्ट टू लर्न अबाउट इट, नॉट लर्न अबाउट इट. वो सब आपकी बातें हैं, आप देख लो आपने सीखना है नहीं सीखना है. बट टू कट द लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, इन ऑर्डर टू गेट टू दैट 100 crore portfolio, at some stage in your life you have to take certain level of asymmetric bet. Okay, so then comes point number 5, because ab point aa jata hai ki yaar itni risk le li, pura portfolio hamara you know high risk portfolio hai. Nahi bhai, aapko low risk portfolio bhi banana padta hai on the other side of the spectrum. So this brings us to the concept of cash flow assets, that you need to have cash flow assets in your portfolio. अब गलती क्या करते हैं कि we go to the stock market with the perspective कि यार हमें ना ऐसे stock बता दो जिसमें हमें dividend बन जाए. भाई आर यू बाइंग स्टॉक्स फॉर ग्रोथ और आर यू बाइंग स्टॉक्स फॉर कैश फ्लोज? देर इज अ डिफरेंस बिटवीन द टू. कैश फ्लो का मतलब होता है कि आपने एक मकान खरीद लिया, राइट? यू बाय अ हाउस और अ फ्लैट, यू हैव रेंटेड इट आउट, यू आर गेटिंग लाइक वट एवर रेंट यू आर गेटिंग. द चांसेज ऑफ यू गेटिंग दैट रेंट इज वेरी वेरी हाई. देर इज ऑलमोस्ट गोइंग टू बी 90-95% occupancy rate of your property. If you have purchased it in a good place, you will get decent amount of rent. क्या हो गया वो rent? That is a certain cash flow. Can you do the same in the equity market? The short answer is no. Should you have both the assets? Stock market is a growth asset. Real estate is a cash flow asset. Very good real estate, which is investment grade, it is both a cash flow asset and also a high growth asset. अब ये किस तरीके से करते हैं and all that stuff, यार that is beyond the scope of this video. Maybe I'll make a separate video. I will start making some case studies. I have personally purchased real estate जहाँ पर मेरी एक साल में growth has been more than 70-80%. I will show you that real estate. I will run the computations with you. You yourself will see it. But just to summarize, different asset classes serve different purpose. The purpose of equity investing is what? Growth. That you are able to grow your money above 12-13%. The purpose of real estate is what? It gives you certainty of cash flow. अब इस certainty of cash flow से क्या होता है? Well, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें होती है. For example, मान के चलो 2020 कोविड लाइक क्रैश हुआ. अब भाई फॉर सम रीजन यू लॉस योर जॉब, नाउ यू कैन बैंक ऑन दैट इनकम और रेंट दैट यू आर मेकिंग. अब क्या स्टॉक्स बेच देते अपने? क्योंकि भाई वो तो आधे गिर गए थे. फ्रॉम 100 यूनिट्स दी स्टॉक मार्केट केम टू लाइक यू नो फॉर एवर लाइक 60 यूनिट्स. सो आप इतने लॉस में बेच देते अपने स्टॉक्स? द आंसर वॉज नो. सो आपकी स्टॉक्स से कोई कमाई नहीं हो रही थी, नौकरी चली गई. बट एट दैट जंक्चर इफ यू हैड एन इन्वेस्टमेंट ग्रेड प्रॉपर्टी इन रियल एस्टेट दैट इज गिविंग यू कैश फ्लो, सो इट कैन सर्व योर लाइफ एंड इट कैन हेल्प यू विथ योर एक्सपेंसिस ड्यूरिंग दोज ट्रबल्ड टाइम्स. ऑन टॉप ऑफ दैट मान के लो आपके पास
तीन चार प्रॉपर्टी होती है राइट, एंड ठीक ठीक छोटी छोटी सी, उससे आपकी इनकम आ रही होती. नाउ यू कैन टेक दैट मनी एंड बाय स्टॉक्स विच आर नाउ ट्रेडिंग एट ऑलमोस्ट 40-50% डिस्काउंट. नाउ दैट मनी इज गोइंग टू गिव यू मैसिव रिटर्न्स इन द स्टॉक मार्केट राइट. सो आप कह सकते हो कि हाँ यार स्टॉक मार्केट ने 12-13% रिटर्न दिया, बट यू आर एबल टू टेक एडवांटेज ऑफ अ कोविड लाइक सर्कमस्टांसेज और 2008 लाइक सर्कमस्टांसेज ओनली वेन यू हैड कैश फ्लो अलाइव. अगर आपके पास कैश फ्लो ही नहीं होता, नौकरी भी चली गई होती ऑन टॉप ऑफ दैट, देन हाउ कुड यू इन्वेस्ट इन सच अ डाउनटर्न? यू कांट राइट. एंड दैट इज वेयर रियल मनी इज मेड इन द स्टॉक मार्केट. रियल मनी इज नॉट मेड इन द स्टॉक मार्केट कि आप 10-10 साल की एनुअल रिपोर्ट पढ़ रहे हो एंड ऑल दैट स्टफ. यार वो सब थियोरेटिकल बातें हो जाती हैं. या प्रैक्टिकली इन्वेस्टिंग सेंसिबली करनी है, दीज स्मॉल स्मॉल पॉइंट्स आर गोइंग टू बी अ गेम चेंजर फॉर यू. सो आई एम अगेन नॉट पुशिंग यू कि आप रियल एस्टेट के बारे में सीखो दिस दैट. आई एम जस्ट सिंपली हेल्पिंग यू अंडरस्टैंड दैट वॉट इज द पर्पस ऑफ एवरी एसेट. सो द नेक्स्ट पॉइंट इज दैट वंस यू हैव हैड दैट 25 lakh of wealth and you have moved across all these different asset classes, thoda thoda aapne khareed liya hai, aapke paas cash flow assets bhi hain, high growth assets bhi hain, then you start learning more about debt. Now what is the meaning of debt? Bahut chote se example se samjhata hu ki right now the interest rate in the economy is very high right, and aap home loan lene jaoge you will get that home loan at 9-9.5-10% में भी बहुत ज़्यादा आपकी EMI पे इंपैक्ट होगा. जैसे मान के चलो 1 crore का आप लोन ले रहे हो तो आपकी EMI बनेगी आई थिंक 1,15,000 समथिंग लाइक दिस ऑन अ 20-year बेसिस. सो दिस इज वेरी हाई EMI राइट ऑन अ 1 crore एंटायर लोन दैट यू आर टेकिंग. नाउ चेंज द सिचुएशन दैट वॉट डू वी नो अबाउट दी मैक्रो इकोनॉमिक्स राइट नाउ दैट आफ्टर 2 years और रफली इन 2 years द इंटरेस्ट रेट्स आर गोइंग टू कम डाउन. वाई? बिकॉज दे हैव ऑलरेडी पीक्ड. आप देख सकते हो यहाँ से इंटरेस्ट रेट. सो इफ द इंटरेस्ट रेट्स आर गोइंग टू कम डाउन, वॉट इज गोइंग टू हैपन टू योर EMI? वेल EMIs आर गोइंग टू कम डाउन. दे आर गोइंग टू कम डाउन. जो आपकी 1 crore पे EMI थी, मान के चलो यू आर गेटिंग इट एट 10%, नाउ यू माइट गेट इट एट 8%. नाउ आपकी EMI माइट बी 85-90,000, अर्लियर ऑन इट वॉज लाइक 1,15,000 समथिंग. सो EMI कम हो गई ना. नाउ अ लॉट मोर बायर्स विल कम वेयर टू रियल एस्टेट सो टू से. वाई? क्योंकि लोग भक्ति ही तमें जब कोई चीज़ दौड़ रही होती है राइट. सो दैट इज द फूलिश वे ऑफ इन्वेस्टिंग. डू नॉट फॉल इन टू दैट ट्रैप. सो वॉट इज इट दैट यू शुड अंडरस्टैंड दैट आपको समझ में ये आना चाहिए कि आपको कब डेट लेनी है. फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर टेकिंग अ लॉट ऑफ डेट राइट नाउ डज नॉट मेक सेंस. इट्स मच बेटर टू टेक अ लॉट ऑफ डेट लेटर. जब आपके पास कुछ डेट ही ना हो तब आप डेट लो आगे चल के एंड बाय दोज कैश फ्लो एसेट्स. तो दिस इज द एंटायर कॉन्सेप्ट ऑफ डेट. इट इज स्लाइटली कॉम्प्लिकेटेड टू एक्सप्लेन बिकॉज जब मैं डेट बोलता हूँ तो लोग बोलते हैं हाई आप तो यार लोन पे जीना सिखा रहे हैं ऑल दैट. नो दैट्स नॉट द पॉइंट. आई एम नॉट आस्किंग यू टू टेक अ लोन एंड बाय एन आईफोन एंड यू नो जस्ट वेस्ट टाइम ऑन इंस्टाग्राम. नो दैट्स नॉट वॉट आई एम सेइंग. टेक प्रोडक्टिव डेट. टेक डेट एट अ टाइम वेन इट मेक्स सेंस टू टेक अ डेट. Lock it for a long-term basis. This is how you will be able to take advantage of debt. Almost every big business, for example, Adani's, Ambani's, they take advantage of the low interest rate prevailing in the economy. You and I should also start doing the same, right? So this is my push. I will not touch this topic further. Please learn more about it. I have made enough videos on this topic. You guys can consider watching those. The next point comes that you need to think in decades, not in months. Okay. कई बार ऐसा होता है कि यार आई एम टॉकिंग अबाउट अ पर्टिकुलर स्टॉक, यार ये स्टॉक अच्छा है, लोग जाके खरीद लेते हैं, नेक्स्ट डेट फॉल्स बाय 2%, अल्लाह मचाना शुरू कर दिया कि यार नाउ डिड यू बाय दैट स्टॉक फॉर लाइक 2 day परस्पेक्टिव? नो, आई ओनली टीच इन्वेस्टिंग, आई डोंट टीच ट्रेडिंग. सो फ्रॉम एन इन्वेस्टर व्यू पॉइंट वॉट इज इट दैट यू शुड बी डूइंग? यू शुड एटलीस्ट बी होल्डिंग फॉर 3 years दैट स्टॉक. एटलीस्ट 3 साल की परफॉर्मेंस देखो. आउट ऑफ 10 things, 15 things दैट आई बाय, मे बी लाइक इट माइट हैपन दैट मे बी लाइक यू नो 20-30% ऑफ देम माइट नॉट वर्क. रेस्ट यूजली वर्क. तभी मेरा पोर्टफोलियो अच्छा रहा है. वाई? बिकॉज आई हैव दैट क्लैरिटी कि यार आई एम गोइंग टू होल्ड इट फॉर एक्स अमाउंट. इफ आई एम डूइंग स्विंग ट्रेड्स एंड इफ द स्विंग ट्रेड फेल्स, ओके वेर एंड गुड, आई विल एग्जिट इट. बट वट एवर आई एम डूइंग फ्रॉम एन इन्वेस्टिंग परस्पेक्टिव आई विल कंटिन्यू टू होल्ड इट. ऑन दैट नोट, सो वॉट यू नीड टू रियली थिंक थ्रू इज दैट वॉट टाइप ऑफ इन्वेस्टर यू आर. Are you a trader? Are you an intraday guy? Are you an investor? If you are an investor, can you think on a long-term basis? Because if you can think on a long-term basis, what it allows you to do is that it allows you to bring volatility down. Volatility ka matlab hota hai ki yaar stock market hilne to upar niche 5-10%, 15% farak nahi padta. Because you are seeing a very clear line ki yaar yahan se yahan tak there is going to be a good growth. You have picked up an arbitrage opportunity in the market. Ki maan ke chalo jaise private bank ki situation abhi, right? Private banks pite pitai rate pe aapko mil rahe hain. Now, as long as you are buying it at a sensible rate, maybe it will not give you returns for 1-2 years. Uske baad to badhega na. And jab wo badhna shuru hoga, then, you know, it's going to rally like anything. So,
Are you keeping like 1 year viewpoint on private banks? Are you keeping like 3-4 year viewpoints? Be clear about it. Most people are not clear about it. And if you're not clear about it, you will not be able to build that 100 CR portfolio. Now comes the next point, that please stop doing the obvious. For example, दुनिया भर की बुकों ने बोल दिया है कि सिर्फ आप इंडेक्स इन्वेस्टिंग करते चलो आपका पैसा बनता चला जाएगा. थोड़े दिन पहले क्या था कि SIP करते चलो आपका पैसा बनता चला जाएगा. या बन जाएगा, बट यू विल नॉट हिट दैट पॉइंट ऑफ बींग सुपर रिच थ्रू इन्वेस्टिंग. इन ऑर्डर टू मेक additional returns, you need to invest in knowledge, understand how investing world is changing. एक छोटा सा example देता हूँ. For example, 2023 budget से पहले debt mutual funds से होते थे, उसमें there were indexation benefits, तो आपका tax liability कम होती थी. Now on debt mutual funds, indexation benefits have been withdrawn. Now this is a piece of knowledge कि अब तो आपने आदत बना ली कि भाई 2015 में हमें ना debt mutual fund में invest करते थे, इतनी की SIP हम करते चले जाएंगे कुछ भी हो जाए. No, that's not how you should be approaching things in life or investing decisions in life. Things change, you need to change with them. If you can't keep up with the trend, you are not going to make money. If everyone is investing in index only, become 100% index investor, आप मेरे से लिखवा के ले लो, आपका रिटर्न नहीं बनेगा उसमें. Everyone will start making average returns. I have a very strong piece of analysis here which I'll present someday. I don't think that index funds going forward are going to give you crazy returns. जैसे 12% बन गया अभी तक लोगों का, and maybe another 4-5 years it will continue to happen, but at some stage this dance is going to stop. You have to learn more nuanced form of investing. एक और एग्जांपल देता हूँ कि पहले सेक्टर रोटेशन आइडेंटिफाई करना बहुत इजी था. नाउ इट हैज़ बिकम एक्सट्रीमली डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड सेक्टर रोटेशन. जैसे इसका एक एग्जांपल ये है कि PSU बैंक्स में रैली आए, राइट? अब प्राइवेट बैंक्स में आई नहीं, लेकिन सेक्टर इज वॉट? सेक्टर इज बैंकिंग. तो पूरे बैंकिंग सेक्टर में रैली नहीं आई. आज से 5-7 साल पहले, 5-7 ईयर 10 ईयर्स अगो, when rally used to happen, it used to happen in the entire banking sector, so to say, not like individual segments of it. Okay, so I hope that these points are clear, that you have to become more and more nuanced. So more knowledge you cultivate, the better it is. Now comes the final point, that in order to get to 100 CRs, you need to not make dumb decisions. Now what is the meaning of dumb decisions? Ek chote se example se batata hu. Abhi Gurgaon mein there is a developer, main yahan pe dal deta hu, aap dekh sakte ho ki they are selling flats at 11 crores. इसमें मैंने रेंट चेक करी कि हाउ मच रेंट आर यू मेकिंग. सो रेंट इज 2 लाख रुपीज़ पर मंथ. अब इसकी टोटल यील्ड कितनी निकल के आती है? यील्ड इज कि आपको कितने साल में रेंट आ रही है, एंड व्हाट इज द परचेज प्राइस ऑफ दैट प्रॉपर्टी. सो द यील्ड कम्स आउट टू बी रफली 2%. ओके, दैट्स वन ऑफ द मोस्ट हॉरेबल यील्ड्स. एंड इस तरीके की प्रॉपर्टियाँ बिक रही हैं. अब भाई आप 100 करोड़ में पहुँच ही नहीं पाओगे इन रियल टर्म्स इफ यू आर मेकिंग दीज टाइप ऑफ डिसीजंस. एट सम स्टेज यू विल एग्रीगेट अ लॉट ऑफ वेल्थ, बट मेक रियली डम डिसीजंस विद इट, एंड दैट विल रूइन वॉट एवर गुड वर्क यू हैव डन इन टर्म्स ऑफ इन्वेस्टिंग, कीपिंग थिंग्स अलाइव. इन समरी, हियर आर अ फ्यू क्विक पॉइंट्स दैट आई विल शेयर. नंबर वन, प्लीज लर्न टू इन्वेस्ट अक्रॉस एसेट क्लासेस. आई रन अ लॉट ऑफ कोर्सेज, यू गाइज कैन चेक इट. अगर आपको फायदेमंद लगते हैं, यू गाइज कैन डेफिनेटली जॉइन इट. ऑल दीज आर फिल्ड राइट नाउ, सो व्हेनेवर आई लॉन्च अ न्यू batch, you guys will get to know. That's one. Second key point, you will go through a learning process, learning journey. Start as early as possible, build a system first, then complicate that system with time. You can start with index fund, and then over time you can complicate it. Number three, there are real advantages to making returns of 15% versus 12%. बहुत ज़्यादा difference आ जाता है. Please understand, appreciate that. Finally, please do not make dumb decisions. Lastly, learn from people who have practically done it. आप जब ज़बरदस्ती कि एक्सेल बस लगे पड़े हैं कि इतना हो जाएगा उतना हो जाएगा, उससे कुछ नहीं होने वाला. प्रैक्टिकल इनसाइट से ही यू विल बी एबल टू क्रिएट एंड बिल्ड वेल्थ इन ट्रू सेंस. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, एंड आई विल सी यू सून.